लगवाएंगे खरीदेंगे। वेरी गुड, अच्छा बात। अच्छा, इतना का चावल निकाल लीजिएगा, निकाल ले तब एक करके डाले हम लोग। इतना का चावल निकाल ले तब एक करके डाले। डल्ला नू दूध डला था हैदराबाद से। दृष्टि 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 ए दृष्टि दृष्टि देखिए यहाँ से चावल का उत्पादन क्या बस गरम गरम चावल। खींच नहीं रहे हैं, क्या ठीक दे रहा है। घर का देख धाना होता का ठीक है काट पाइप। हाँ वो तो पहिया गिर जाता। ठीक है इतना तो यहाँ जो किया था आप देखो इतना ही करेगा। अब इसको और फ्रेश करेगा ना इसका चमक खत्म हो जाएगा। ठीक ना वही जो है पूरा मैसा था तब ये पैवा नहीं आता था। वहाँ 3 बार यहाँ 1 बार तो गड़बड़ हो जाता है।
से ब्रांड निकल रहा है ना।